मैं एक हैक ट्राई करूँगी, वो है माइक्रोवेविंग चोकोपाई। ये रहा माइक्रोवेव, ये रही चोकोपाई। मैं मार्केट से ले आई थी। तो हमारा शुरू करते हैं फिर चोकोपाई। तो मैंने डाल लिया। तो इसको मैं माइक्रोवेव में रखूँगी। एक मिनट, इसको बंद कर दो पहले मैं। ये बस कर क्यों मचाएंगी तुम? चलो गाइस, इसको मैं 30 सेकंड्स भी नहीं रखूँगी, तो मतलब 15 पे 12 बंद मिनट कर बाद दूँगी। कटा दें। 15 पे बंद कर दूँगी। 15 पे। चल बंद कर दे बस। हाँ चलो, मैं इसको देखते हैं। दादी खोल लियो। नहीं राम से दादी खोल लियो। चलो और देखो टगी देखते सारी। हैं। ये देखो गाइस, ये देखते हैं सॉफ्ट है जब इसको हाथ लगा रहा पासे है। हो। चलो टेस्ट करके देखते हैं। टेस्टी है। मैंने सोचा ना था कि टेस्ट में होगी। चलो भैया को हर बार टेस्ट करी, टेस्ट कर रहा है। चल खा। कैसी है? टेस्टी है। तो गाइस टेस्टी है। तो गाइस मैं इसको एंजॉय करती हूँ। आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय।